बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज एक इंतहाई आसान नुस्खा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपको किसी वजह से छींकें आ रही हैं और रुकने का नाम नहीं ले रही तो क्या करना चाहिए। एक इंतहाई आसान सा नुस्खा। करना क्या है, सिर्फ़ और सिर्फ हरा धनिया लेना है और उसे 2 से 3 दफ़ा सूंघना है। इंशाअल्लाह इससे आपकी छींकें बंद हो जाएंगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर कीजिए। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।